बारक सलाम अलैकुम अस्सलाम ईद का है यारो ये प्यार ईद सितम बारक ईद सितम बारक सारे जवन के है मत कोई ईद सितम बारक नमस्कार आपले बुलढाणा समाचार मध्ये स्वागत आहे बुलढाण्यातील ईदगावर सामूहिक नमाज पठन करून इस्लामी धर्मियांनी रमजान ईद उत्साहच केली साजरी बुलढाण्यातील मोती मस्जिद परिसरात ईदगावर सामूहिक नमाज पठण अफवावर विश्वास न ठेवण्याचे मौलाना हाफिज रहमत कुरेशी यांनी केले समाज बांधवांना आव्हान सविस्तर वृत्त देशभरासह आज बुलढाणा जिल्ह्यात मुस्लिम बांधवांनी रमजान ईद हा सण मोठ्या उत्साहात साजरा केला आहे सकाळी जामा मशीद इथून मुस्लिम समाजाचे लोकांनी का मिरवणूक काढून शहराबाहेरील मोठी मस्जिद जवळील ईदगावर पोचून सामूहिक नमाज पठण केली व एकामेकांना गळाभेट घेऊन शुभेच्छा दिल्या यावेळी अपर जिल्हा पोलीस अधीक्षक श्री बी बी महामुनी यांनी देखील ईदगावर उपस्थिती लावून मुस्लिम समाजाच्या शुभेच्छा दिल्या अफवावर विश्वास न ठेवता जातीय सलोखा ठेवावे असे आवाहन मौलाना हाफिज कुरेशी यांनी समाज बांधवांना केली सदरची माहिती हाफिज रहमत कुरेशी मौलाना जामा मस्जिद बुलढाणा यांनी बुलढाणा समाचारच्या कॅमेऱ्यासमोर दिली आहे वहमत लि वरकू मैं बनाम हाफिज अहमद खान कुरैशी इमाम खतीब जामा मस्जिद बुल्डाना आज ईद फितर का दिन है तमाम मुसलमानों के लिए खुशियों का दिन है त्यौहार तो सभी माहाहब के सभी कौमों के आते हैं इसी तरह ये ये त्यौहार मुसलमानों के लिए आया है अभी कली रमजान मुबारक का महीना हमसे रख्सत हुआ जिसके हमने माह रमज़ान में पूरे रोज़े रखे तरावी पड़ी कुरान की तिलावत की और इस महीने में ईमान वालों को बंदों के साथ यानी लोगों के साथ वो तो चाहे किसी मजहब जात पात के हों गुसारी का और खैर ख्वाही का हुक्म दिया गया है क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है अलखल कोयाल्ला मखलूब जो है तमाम के तमाम मेरा कुंभा है जो भी उसके साथ अच्छाई करता है वो मेरे साथ एहसान करता है लिहाजा इस माह मुबारक में जक़ात भी अदा की जाती है सदका व खैरात भी किया जाता है सदकर फितर भी के किया जाता है इस तरीके से आज जो है रमज़ान के अख्ताम पर शवाल के पहले दिन ईद उलफित मनाई जाती है और फिलहाल आज के हमारे देश भारत के जो हालात हैं उस भारत उस हालात के ऊपर मैं ये कहूँगा कि हम किसी अफवाहों पर या किसी ऐसी गैर जरूरी बातों पर ध्यान न दें अपना जातीय सलोखा और हमारे देश के अंदर शांति और समृद्धि बनाए रखें किसी की बात पे हम कोई अफवाह में आकर कोई किसी किस्म का गलत कदम ना उठाए और न कानून को हाथ में ले अगर कोई ऐसा मौका आता है तो पुलिस प्रशासन हमारे लिए खड़ा है हम उन तक ये बात को पहुंचाएं क्योंकि हमारा जो देश है ये गंगा जमनी तहजीब वाला देश है यहाँ पर हमारे एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे और गहरे ताल्लुक हैं सारी कायनात का बनाने वाला एक अल्लाह है हम चाहे अपने आपस में एक दूसरे को बांट लें लेकिन ये अल्लाह का कुंबा है हमें सबके साथ एहसान करना चाहिए ये माह रमजान और ये ईद उल्फ़ित फित्र हमें यही सबक देने के लिए आई थी कि जैसे तुमने एक महीना भर आपस में मोहब्बत और खलूस से अल्लाह ताला की इबादत की है आइंदा ग्यारह महीने भी अल्लाह के लिए तमाम देश भारत के लिए हम दुआएं भी करें कि अल्लाह उसको जो है आसानी से अल्लाह तबारक तला तमाम मुसीबतों को और आफतों को दूर बलाओं को दूर कर दें और हिंदू मुस्लिम आपस में जातीय सलोखा बना कर रखें शक्ति भी शांति भी भक्तों के गीत में है और भारत के वासियों की मुक्ति प्रीत में है ये इतनी बात कहकर मैं अपनी बात खत्म करता हूं